फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ इन्फिनिक्स स्मार्ट 5S में आप यहाँ पे नोटिफिकेशन रिंगटोन की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो नोटिफिकेशन रिंगटोन आपको सेट करना है, तो इसके लिए आप चले जाएंगे सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है। आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा इस टाइप से नोटिफिकेशन साउंड का, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे इस टाइप से कई सारे नोटिफिकेशन साउंड के। तो यहाँ पे शॉर्ट नोटिफिकेशन साउंड्स हैं, सुन के आप सेट कर लीजिएगा। और अगर यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं सेट करना है, साइलेंट करना है, तो नन पे क्लिक कर सकते हैं। अदरवाइज़ यहाँ पे अगर आपको अपनी पसंद का कोई भी डाउनलोडेड सॉन्ग करना है तो यहाँ पे ऐड नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कोई भी गाना है उसे आप ऐड कर लेंगे, मतलब क्लिक करके यहाँ पे ऐड कर लेंगे, वो ऐड हो जाएगा, उसके सामने ऐसे क्लिक कर लेंगे और आप चाहें तो यहाँ पे अपना कोई सा भी ऐड कर सकते हैं और इसके बाद ओके पे क्लिक कर देंगे। जिस सॉन्ग को आप सिलेक्ट करेंगे वही आपका सेट होगा। इतना करने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आप नोटिफिकेशन का वॉल्यूम रख सकते हैं, यहाँ पे कितना रखना है, ठीक है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे सेटिंग कर लीजिएगा। आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।